अस्सलामुअलैकुम। बेशक हम सबको बनाने वाला अल्लाह पाक ही है। अल्लाह पाक ने हज़रत इंसान के दिल बहलाने के लिए ये खूबसूरत परिंदे पैदा किए हैं। ये रंग बिरंगे परिंदे हज़रत इंसान को देखने में बहुत ही अच्छे लगते हैं। ये ज़्यादातर खूबसूरत परिंदे पूरी दुनिया में अलग अलग मुल्कों में रहते हैं। ये चलते हैं कुछ इन खूबसूरत परिंदों के बारे में बात करें। नूटल्स वुडपेकर। वुडपेकर का मतलब होता है दरख्तों में या लकड़ियों में सुराख करने वाला एक खूबसूरत परिंदा। ये जो आप खूबसूरत परिंदा देख रहे हैं ये भी वुडपेकर की नस्ल से है। इस परिंदे को थॉमस नारोन नामी शख्स ने 1843 में कनाडा में दरियाफ्त किया था। ये परिंदा अपनी नस्ल के परिंदों में सबसे अनोखा परिंदा है। इसकी बॉडी की बात की जाए तो दिखने में बहुत ही खूबसूरत। इसका सर लाल कलर जबकि बाकी बॉडी ऊपर से काली और नीचे से सफेद होती है। ये परिंदा दिखने में बहुत ही अट्रैक्टिव होता है। अगर हम इस परिंदे की साइज की बात करें तो साइज के हिसाब से ये बहुत ही छोटा होता है, जबकि इसका वजन तकरीबन 35 ग्राम होता है। ये परिंदा ज्यादातर मक्खियाँ, कीड़े मकोड़े वगैरह खाते हैं और ये परिंदे ज्यादातर दरख्तों में रहना पसंद करते हैं और उनमें सुराख करते हैं, इसीलिए इनको वुडपेकर भी कहा जाता है। जबकि इसको लोकल जुबान में दरखान भी कहा जाता है। मैजिलेनिक वुडपेकर। ये जो खूबसूरत परिंदा देख रहे हैं ये वुडपेकर की सबसे बड़ी नस्ल है। ये परिंदा आपको साउदर्न अर्जेंटीना और नॉर्दर्न चिली में देखने को मिलेगा। इस परिंदे की कलर कॉम्बिनेशन की बात की है तो बहुत ही खूबसूरत। इस परिंदे का सिर्फ लाल जबकि बाकी पूरा जिस्म काला है। इसकी लंबाई की बात की जाए तो ये परिंदा तकरीबन 47 सेंटीमीटर होती है, जबकि अगर इसके वजन की बात की जाए तो तकरीबन इसका वजन 300 ग्राम होता है। ये परिंदा आपको ज्यादातर दरख्तों में घोंसला बनाते हुए दिखेगा, क्योंकि ये परिंदे दरख्तों को काट के उन दरख्तों में अपना घर बनाते हैं। यहाँ तक आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब। और ये परिंदे भी आम परिंदों की तरह कोई कीड़े मकोड़े और मक्खियाँ वगैरह खाते हैं। हिमालयन वुडपेकर। ये जो आप परिंदे देख रहे हैं ये भी दिखने में बहुत ही खूबसूरत है। बेशक अल्लाह पाक की बनाई हुई कोई भी चीज़ बेकार या बदसूरत नहीं होती। ये परिंदा आपको ज़्यादातर इंडिया के इलाके हिमालय में देखने को मिलेगा। इसके कलर कॉम्बिनेशन की बात की जाए तो तकरीबन ये लाल और काला कलर मिला के ऐसा लगता है इसको बनाया गया है। ये परिंदा ज़्यादातर जंगलों में रहना पसंद करता है। ये परिंदा 200 मीटर के जंगल में आता रहता है। ये परिंदा ज़्यादातर दरख्तों के पत्ते, दरख्तों के फल और छोटे कीड़े मकोड़े खाता है। ये परिंदा बहुत ही खूबसूरत है। क्या आपने पहले इस परिंदे को अपने एरियाज में देखा है? मिलान पियर वुडपेकर। ये खूबसूरत अट्रैक्टिव परिंदा है। इसके खूबसूरत कलर अल्लाह ताला ने बनाए हैं। अगर कलर की बात की जाए तो लाल, काला, सफ़ेद और पीला कलर में पाया जाता है, जिसकी वजह से ये अपनी नस्ल में से सबसे अनोखा परिंदा कहलाता है। इस परिंदे की लंबाई की बात की जाए तो तकरीबन 20 सेंटीमीटर होती है, जबकि इसका वजन तकरीबन 72 ग्राम होता है। ये परिंदे ज़्यादातर बीज, कीड़े मकोड़े और परिंदों के फल खाते हैं। जहाँ वुडपेकर का जिक्र हुआ है वहाँ आपको बताते चले ये भी वुडपेकर की नस्ल में से है और ये भी दरख्तों में घोंसला बनाते हैं, यानी कि दरख्तों को काट के उसमें बिल बनाते हैं। यहाँ तक वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब। वुडपेकर। इस वुडपेकर की नस्ल में ये परिंदा सबसे बड़ा साइज का है। ये वुडपेकर नॉर्थ अमेरिका में रहने वाले वुडपेकर की नस्ल से है। इस परिंदे को मेरीवेदर लुईस नाम के एक एक्सप्लोरर ने इस परिंदे को एक्सप्लोर किया था। इस परिंदे की हाइट की बात की है तो तकरीबन 28 सेंटीमीटर है। यह परिंदा दिखने में बहुत ही खूबसूरत लगता है। परिंदे की कलर कॉम्बिनेशन की बात की जाए तो तकरीबन ऊपर से ब्लैक जबकि गर्दन वाइट के नीचे से चोंच और अंडर बॉडी रेड कलर की बनी हुई है। इन परिंदों को खाने की बात की जाए तो ये ज्यादातर दरख्तों की छाल, छोटे कीड़े मकोड़े और दरख्तों के बीज भी खाते हैं। क्रिम्सन मैंटलेड वुडपेकर। यह खूबसूरत सा परिंदा आपको वेनेजुएला, बोलिविया, एक्वाडोर और कोलंबिया में देखने को मिलेगा। इस परिंदे की हैबिट की बात की जाए तो इस परिंदे को ज़्यादातर जंगल में रहना पसंद है। यह परिंदा दिखने में बहुत ही खूबसूरत और कलरफुल है। इस परिंदे के साइज की बात की जाए तो इसका साइज तकरीबन 26 सेंटीमीटर है, जबकि इस परिंदे का वजन 90 ग्राम है। ये परिंदा अपने खूबसूरत कलर होने की वजह से सबसे अनोखा परिंदा है। इन वुडपेकर परिंदों की तकरीबन 200 से ज़ायद नस्लें हैं। इस नस्ल के परिंदे ज़्यादातर कीड़े मकोड़े, दरख्तों की छाल, दरख्तों के पत्ते और बीज वगैरह खाते हैं, जबकि इस नस्ल के परिंदे की ख़ास बात यह है कि ये
किसी भी दरख्तों में सुराख करके रहते हैं। ब्लैक वुड पैकर, ये वुड पैकर की सबसे बड़ी नस्ल में से है। ये परिंदा ज्यादातर बड़े और घने जंगलों में रहना पसंद करता है। इस परिंदे की लंबाई की बात की जाए तो तकरीबन 90 सेंटीमीटर है। इस परिंदे की वजन की बात की जाए तो 250 से लेकर 400 ग्राम तक वजन होता है। ये परिंदा ज्यादातर हरे भरे जंगलात में रहना पसंद करता है। ये काले कलर का वुड पैकर ज्यादातर दरख्तों के पत्ते, छोटे कीड़े मकोड़े, दरख्तों की छाल और कभी कभी जड़ वगैरह भी खाता है। यहाँ तक वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आप इस तरह की वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और कमेंट में लाजमी बताएं। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।